सर्दी खांसी ने फिर परेशान कर दिया है। गला खराब, सूखी खांसी बार बार आ रही है, छींकें आ रही हैं और नाक बह रही है, तो फेंसिडिल डीएक्स सिरप आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। ये एब्बॉट की बना हुई सिरप है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है जो खांसी को दबाता है, और क्लोरफेनेरामिन मैलीट है जो एलर्जी, छींक और बहती नाक को कंट्रोल करता है। मतलब ड्राई कॉफ और कोल्ड सिम्टम्स दोनों में राहत मिलती है। बस डॉक्टर की सलाह से लें, ज्यादा मत लें, क्योंकि नींद आ सकती है, मुंह सूख सकता है या थोड़ा चक्कर भी। बच्चों को, प्रेग्नेंट लेडीज को या ड्राइविंग करने वालों को केयरफुल रहना है। अगर ड्राई कॉफ है तो ट्राई करके देखो, रिलीफ मिलेगा जल्दी। लाइक और सब्सक्राइब करो अगर हेल्पफुल लगा, और कमेंट में बताओ आपकी कॉफ प्रॉब्लम क्या है। टेक केयर, स्टे हेल्दी।